सो गाइस, अभी आपको इमोजी से एक सॉन्ग का नाम गेस करना है। तो इन सभी इमोजीज को ध्यान से देखिए और बताइए कि इनसे कौन सा सॉन्ग बन रहा है। आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड। सो लेट्स सी द आंसर। तो इस पहले वाले इमोजी का साइन है सुपर और ये है गर्ल और ये हो जाएगा चाइना। तो इन तीनों को मिला देने पर सॉन्ग का नाम हो जाएगा मैं सुपर गर्ल फ्रॉम चाइना, मैं सुपर गर्ल फ्रॉम चाइना।